सुबह खाली पेट 4 से 5 तुलसी पत्ते खाने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी कई गुना बढ़ जाती है। यह सर्दी जुकाम, खांसी, गले की खराश और बुखार जैसी समस्याओं से बचाती है। तुलसी पत्तों का सेवन पाचन को मजबूत करता है और गैस, एसिडिटी की समस्या कम करता है। यह हृदय को स्वस्थ रखती है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करती है। तुलसी के पत्ते मानसिक शांति देते हैं और तनाव को भी कम करते हैं। सावधानियां: तुलसी के पत्तों को कभी दूध के साथ नहीं लेना चाहिए। मना है कि लोहे की कटोरी या